भाई ये देख नकली गन, अब अपन इससे सबको डराएंगे। हाँ भाई चल इसको डराते हैं। अबे ओए तूने मुझे मारा ना, रुक अभी मैं सर से बोलता हूँ। अच्छा मारा भाई तूने मुझे, मैं इसी लायक हूँ। भाई चल अब अपन जीटी सर को डराते हैं। चल भाई डराते हैं। जीटी सर आप पागल हो और आप इंग्लिश वाली मैडम के पीछे पड़ो ना, मैं सबको बता दूंगा। क्या बोला? तेरी तो राज भाई के सामने कोई बोल सकता है क्या? ए राज भाई